मुझे तुम पसंद हो, मैं तुम्हारे साथ एक समझौता करना चाहता हूँ। समझौता? बेवकूफ हो क्या? मैं तुम्हारे साथ दोस्ती का समझौता करना चाहता हूँ। दोस्ती का? नहीं नहीं, इसे इंसानी भाषा आती है और इसे देखकर इन सब लोगों के भी रोंगटे खड़े हो गए थे। इतने डरावने जानवर के साथ समझौता कैसे करूं? वो मैं ना, वो दरअसल मेरा मतलब मैं ना लगता है अब मेरे पास और कोई चारा नहीं है। तुम मेरे साथ दोस्ती का समझौता कर रहे हो, समझे? ठीक है, समझ गया। तो फिर यहाँ पर आओ। ठीक है।